दोस्तों यूं तो साधु संत सनातन धर्म में हर इंसान को धर्म के मार्ग पर चलना सिखाते हैं, पर क्या आप जानते हैं जब मनुष्य जीवन मरण के चक्कर से मुक्त होता है तो मृतक के शरीर का दाह संस्कार किया जाता है, जबकि इसके उलट कोई साधु संत अपने देह का त्याग करता है तो दाह संस्कार की जगह साधु संतों को समाधि दी जाती है। क्योंकि मान्यताओं के अनुसार साधु सन्यासियों का शरीर केवल एक तपस्या और साधना का माध्यम होता है और यही कारण है जो साधु सन्यासी को जीवित अवस्था में ही जीवन मृत्यु के बंधनों से मुक्त माना जाता है और इसी के चलते साधु संत को मठ या किसी विशेष स्थान पर समाधि दी जाती है। दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।